stay, dream just all in my head. Floating rivers upstream, the things that you said. हेलो एवरीबॉडी, मैं हूं आपका भाई मौद। स्वागत है हमारे चैनल में अनदर डे इन ज़र्माट स्विट्ज़रलैंड। दोस्तों, बहुत ही खूबसूरत व्यू है जैसे आप देख सकते हो, और सुबह के 7:30 है अभी टाइम। तो आज का व्लॉग यहाँ से शुरू हो रहा है, और आगे बहुत से आइडिया एडवेंचर्स होंगे, आगे भी बहुत से प्लानिंग्स होंगे। तो ये व्लॉग भी खूबसूरत और एक्साइटेड होने वाला है, तो बने रहिए हमारे साथ। दोस्तों, आज का ब्रेकफास्ट बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो जिस होटल में मैं रह रहा हूँ तो उसमें ब्रेकफास्ट भी इंक्लूडेड है, और बहुत ही प्यारा सा रेस्टोरेंट इधर है, जैसे आप देख सकते हो। बस इंग्लिश ब्रेकफास्ट है, बहुत ही खूबसूरत रेस्टोरेंट भी है दोस्तों इधर। तो हम ब्रेकफास्ट करेंगे अभी और फिर अगला देखेंगे। तो गाइस, रहा तो इंग्लिश ब्रेकफास्ट, और उसके बाद ये जो रेस्टोरेंट है ये मुझे बहुत ही अच्छा लगा यार, एंटीक सा रेस्टोरेंट है। तो गाइस, अभी मैं निकला हूँ सिटी में, ज़र्माट के सिटी में। पता कल क्या हुआ? कल जब मैं इतना एक्सप्लोरेशन में उतर गया था कि यार मेरे से चार्जर भी खो गया। मैं मतलब चार्जर के जो केबल है वो खो गया यार कल। तो कल तो मैं इधर उधर रात में अराउंड 9 o'clock था, मैं इधर उधर भाग रहा था, उस केबल को देख रहा था, क्योंकि जो मेरा केबल है वो सी टाइप है, लाइटनिंग केबल टू सी टाइप है। तो वो इधर कई ज़र्माट में एक्सेसरी शॉप भी नहीं दिख रहा, तो वो बहुत प्रॉब्लम हो गया था। तो इसीलिए आज उसकी तलाश में निकला हूँ। आई होप आई फाइंड इट, क्योंकि अगर वो नहीं होगा देन इट्स अ बिग प्रॉब्लम। दोस्तों, आपसे एक इंटरेस्टिंग चीज़ ज़र्माट के बारे में शेयर करना था जो अचानक मेरे दिमाग में आ गया। जैसे वेनिस कार फ्री जोन था, वैसे ज़र्माट भी कार फ्री जोन है। तो इधर आप कार्स ही नहीं देख सकते। छोटा सा एरिया है तो कार्स उतना सा नहीं है, ज़्यादातर हाइकिंग और स्कीइंग के लिए ये जगह है। तो लोग क्या करते हैं कि मैं आपको दिखाता हूँ, ऐसे छोटे छोटे गाड़ियों इस्तेमाल करते हैं। ये स्पेशली टूरिस्ट के लिए होता है, ज़्यादातर होटल्स में और ऐसे ऐसे जगहों में होता है। लेकिन लोकल्स मेरे ख्याल से उतना नहीं यूज़ करते होंगे, क्योंकि इसकी ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। अगर आप चल नहीं सकते हो, ऐसा कुछ है, तो फिर आप यूज़ कर सकते हो। ज़्यादातर तो उतना आप पैदल ही हर जगह जा सकते हो। तो ये बात है, क्योंकि सिटी उतना बड़ा नहीं है, सब पहाड़ ही है, सराउंडिंग माउंटेन्स हैं जैसे आप देख सकते हो। एंड क्यूट लिटिल सिटीज़ है। मुझे लग रहा है कि अगर आप पैदल जाओगे ना, तभी आपको असली मज़ा आएगा। यू एक्सप्लोर बाय वॉकिंग, सो दैट्स मोर फन दैन गोइंग अराउंड विद कार और एनी टाइप ऑफ ट्रांसपोर्ट। हाँ दोस्तों, पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी इधर नहीं है, वही बताना था। गाइस, फाइनली मेरा जान वापस आ गया, मुझे मिल गया, क्योंकि इसके बिना तो बस आई एम ट्रैप्ड। तो मैं कल इतना डर गया था कि रात में यार क्या करूं। तो फिर मुझे रिसेप्शन में एक USB लाइटनिंग केबल टू सी पोर्ट मिला था, वो USB वाला। तो वो बहुत स्लो चार्ज, ओवरनाइट चार्ज हुआ था। तो मैं बहुत डर रहा था, और आज संडे भी है। तो ज़र्माट क्या होता है कि छोटा सिटी है, तो ज़्यादातर दुकानें बंद होता है इलेक्ट्रॉनिक्स वगैरह का। तो फाइनली अल्हम्दुलिल्लाह मिल गया। इसका बहुत ज़रूरत था। पता नहीं कल किधर गिर गया था यार, मैं भी बहुत परेशान हो गया था कल, क्योंकि अचानक से कहीं शायद स्विट्ज़रलैंड के नदियों में बह गया यार, ये प्रॉब्लम था। अभी आई एम हैप्पी फाइनली। तो वैसे तो इधर अच्छा व्यू है, मेरे पीछे ग्राउंड भी है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो दोस्तों, टेनिस कोर्ट है और ऊपर व्यू के साथ। तो ऐसे टेनिस तो मुझे खेलने नहीं आता, लेकिन अगर ऐसा व्यू होगा तो ज़रूर खेलूँगा। अगर आ भी नहीं रहा फिर भी। उधर भी ग्रिंडलवाल्ड में ऐसे ही एक बास्केटबॉल कोर्ट था, और ऊपर से पहाड़ का व्यू था, तो बहुत अच्छा था यार। जिस गाड़ियों के बारे में मैं बात कर रहा था, ऐसे ही गाड़ी अभी ये चल रहा है, आप देख सकते हो। छोटा सा है, और मेरे ख्याल से हर होटल्स ऐसे सर्विस प्रोवाइड करती है। आप देख सकते हो ब्लू में भी एक गाड़ी है। तो यही इंटरेस्टिंग सा लग रहा था मुझे, तो आपको भी मैंने शेयर किया। जो मेरे पीछे देख रहे हो, ऐसे ये जो पानी वाला फाउंटेन है ना, तो यहाँ की पानी तो बहुत फ्रेश है। वैसे तो ज़्यादातर यूरोपियन कंट्रीज़ में इनके पास अंडरग्राउंड वाटर ज़्यादा है, तो आप पी सकते हो। लेकिन ये पानी देख रहे हो, ये भी ड्रिंकेबल वाटर है, तो आप इससे पी सकते हो। जैसे अब मैं ले रहा हूँ और पी रहा हूँ, तो ये बात है कि आप पी सकते हो। तो ये बनाई इसलिए कि ताकि लोग जो
ऐसा घूम रहे हो इन अ सनी डे, तो वो लोग पी सकते हैं एंड यू कैन एंजॉय। या फाइनली बैक टू माय क्रिब। मैं वापस आ गया हूँ दोस्तों। अभी मैं बैठा हूँ, थोड़ा रिलैक्स करता हूँ, उसके बाद आगे का आइटनरी मैं आपको बताऊँगा। एक बहुत एक्साइटिंग चीज़ करने वाला हूँ मैं। आप सुने होंगे, अगर आप स्विट्ज़रलैंड के बारे में कुछ जानते हो तो आप स्विट्ज़रलैंड की ट्रेन्स, तो वैसे भी हर ट्रेन बहुत खूबसूरत है, लेकिन वन स्पेशल ट्रेन है जिसको कहते हैं ग्लेशियर एक्सप्रेस। वो दुनिया का स्लोएस्ट एंड द फास्टेस्ट और द मोस्ट सीनिक ट्रेन राइड दावा करते हैं वो लोग। तो वो कहते हैं कि वन ऑफ द बेस्ट राइड्स, मतलब वन ऑफ द बेस्ट ट्रेन राइड्स फ्रॉम जर्माट टू सेंट मोरिट्स। तो यस, यू गेस्ड इट राइट, मैं जा रहा हूँ सेंट मोरिट्स अब यहाँ से, क्योंकि जर्माट में तो मैंने सब कुछ देख लिया, तो मेरा मन भर गया। अभी जाऊँगा सेंट मोरिट्स। तो यहाँ से लगभग 8 घंटे का सफ़र है एंड इट्स लाइक क्या कहते हैं कि बहुत लग्जरियस ट्रेन है ग्लेशियर एक्सप्रेस। तो उसमें तो वैसे फ़र्स्ट क्लास, एक्सीलेंस क्लास, सेकंड क्लास है। तो फ़िलहाल तो आप सोच रहे होंगे कि मैं कैसे उस टिकट, इतना महंगा टिकट मैंने ख़रीदा। नहीं, ट्रिक ये है कि मेरे पास है स्विस ट्रैवल पास। तो स्विस ट्रैवल पास में ग्लेशियर एक्सप्रेस भी इंक्लूडेड है। और लेकिन एक कैच है, ज़्यादातर तो इस स्विस ट्रैवल पास में पूरा ट्रेन इंक्लूडेड है, जो रेगुलर सिटी टू इंटरसिटी ट्रेन्स है और ट्रैम्स, बसेस, ऑल्सो सम बोट्स। यू गेट डिस्काउंट्स इन गोंडोलाज और केबल कार्स में थोड़ा डिस्काउंट्स मिलता है, ये भी है। और थोड़े शायद स्टोर्स में भी, म्यूजियम्स वगैरह में भी डिस्काउंट्स है। लेकिन क्या कहते हैं, ग्लेशियर एक्सप्रेस में आपको लेना पड़ेगा सीट रिजर्वेशन। क्योंकि ये जो जैसे बर्नीना एक्सप्रेस, ग्लेशियर एक्सप्रेस, जो सीनिक ट्रेन राइड्स है, उस सब में आपको एक रिजर्वेशन फ़ी देना पड़ेगा ऑन टॉप ऑफ द स्विस ट्रैवल पास। तो थोड़ा सा फ़ी होता है, क्योंकि इसका असली प्राइस इस टिकट का होता है लाइक 250 to 300 फ्रैंक्स। तो ये 250 फ्रैंक्स जो है ये स्विस पास निकाल देता है। बाकी 50 फ्रैंक्स या 45 फ्रैंक्स जो सीट रिजर्वेशन है वो आपको देना पड़ेगा। तो यस गाइस, आई एम वेरी एक्साइटेड फॉर द सीनिक ट्रेन राइड, सो नाउ यू हैव टू बी विथ मी एंड एंजॉय एज वेल। लेट्स गो। तो दोस्तों, मैं स्टेशन पहुंच गया हूं एंड ग्लेशियर एक्सप्रेस मेरे लिए वेट कर रहा है। तो आपको मैं दिखाऊंगा, इसमें एक्सीलेंस क्लास, फर्स्ट क्लास, ऐसे बहुत सारा है। जो आप देख रहे हो यही ग्लेशियर एक्सप्रेस का ट्रेन है और बड़ा बड़ा विंडोज़ है। मेरे ख्याल से ये फर्स्ट क्लास है, या यस, आई थिंक इट्स फर्स्ट क्लास। इतना खूबसूरत सा ट्रेन है दोस्तों, लव इन इट। 8 घंटे का जर्नी होगा। ये तो अंदर 5 स्टार होटल है, शायद हमारा भी ऐसा ही होगा, आई गेस। देखो दोस्तों कितना खूबसूरत है द ग्लेशियर एक्सप्रेस। इट्स लाइक द बेस्ट ट्रेन इन यूरोप माना जाता है। तो बहुत ही खूबसूरत है दोस्तों, बहुत ही खूबसूरत है। Was it all just a dream, just all in my head? तो गाइस, अभी मैं ग्लेशियर एक्सप्रेस में बैठ गया हूँ और ये दुनिया का स्लोएस्ट एंड द फास्टेस्ट ट्रेन है। जब बहुत अच्छे स्पॉट्स आते हैं, जब हम यहाँ से एंड्रोमेट जाएंगे, एंड्रोमेट से सेंट मोरिट्स जाएंगे, तो जब खूबसूरत स्पॉट आएगा तो उस टाइम पे ये ट्रेन बहुत स्लो हो जाएगा, ताकि हम एंजॉय करें। ये मोर ऑफ अ लेजर ट्रेन है देन जो नीड के लिए यूज़ करते हैं। तो ये एक लग्जरियस एन्जॉयबल ट्रेन राइड है। तो ऐसा ये इसमें अच्छा सा एक रेस्टोरेंट भी है और अच्छा सर्विस भी होगा, और ऊपर से जो व्यूज़ मिलेंगे, दैट्स आई थिंक इट्स द बेस्ट। और इधर जैसे आप देख सकते हो, एक बुक भी दिया गया है जिसमें आप मतलब पढ़ सकते हो कि कौन सा स्पॉट सबसे ब्यूटीफुल होगा और किस साइड में आपको वो देखा जाएगा। वैसे इस ट्रेन में बड़े बड़े विंडोज़ है ऊपर और नीचे। ये इसी रीज़न के लिए है कि जब बहुत खूबसूरत सा जगह आ जाए तो आप अच्छे से एंजॉय कर सको। और इस मैनुअल में दिया गया है सब कुछ इंग्लिश टच में कि ग्लेशियर एक्सप्रेस का सर्विसेज और उनका जो नेम एंड फेम है, वन ऑफ द मोस्ट फेमस। और ये कहते हैं कि वर्ल्ड्स फास्टेस्ट, आई मीन स्लोएस्ट एंड फास्टेस्ट ट्रेन, ऐसे कहते हैं। तो एक्सपीरियंस करते हैं दोस्तों कैसा है, और आपको बताएंगे कि कैसे रहेगा।
इस मैप में जैसे आप देख सकते हो अभी हम हैं ज़रमैट में। ज़रमैट से हम जाएंगे इसकी तरफ ब्रेक और फिर एंडरमैट। हाँ, और इस जगह मेरे ख्याल से बहुत खूबसूरत जगह है। तो ये क्रॉस करके फाइनली हम पहुंचेंगे सेंट मोरिट्स। तो यही हमारा रूट होगा, 8 आवर जर्नी होगा। तो आई थिंक दिस पार्ट इज़ द मोस्ट ब्यूटीफुल, ऐसे ही कह रहे हैं लोग। लेट्स सी। Floating rivers upstream, the things that you said. Tell me and be honest. Tell me, did you know that you would be leaving me just like the winter snow? Tell me and be honest. Tell me, should I've known that you'd be leaving me so painfully quiet and slow? Try my best to move on, to let go. इधर एक मेनू भी दिया गया है जिसमें आप ऑर्डर कर सकते हो जो आपको चाहिए। लाइक आई थिंक इधर इंडियन फूड भी है इस मेनू में लंच के लिए। आई सी लाइक चिकन टिक्का मसाला जो इंडियन है, तो ऐसा आपको सर्व करेंगे। बिल्कुल अच्छा है। सर्विस इज़ ऑल्सो वेरी गुड। ये जो हेडफोन है तो इसमें बता रहे हैं कि टोब्लरोन चॉकलेट के बारे में, ज़रमैट के बारे में। तो सारा हिस्ट्री स्विट्ज़रलैंड का इस हेडफोन में वो ऑडियो चल रहा है। तो इसमें से पता चलता है कि किस किस इम्पोर्टेंट जगह से हम गुजर रहे हैं। तो ये बहुत ही एक अच्छा चीज़ है। इस साइड पे आप देख सकते हो कि एक वॉल्यूम बटन है और चैनल्स। तो आप जैसे मैं इधर चैनल चेंज कर सकता हूँ 4 5, तो अलग अलग चैनल रेडियोज़ की तरह, तो वो भी आप सुन सकते हो। लाइक एक एंटरटेनमेंट की तरह शायद गाना भी चलेगा। अभी मैंने चैनल 5 लगाया है तो इसमें वो ज़रमैट के बारे में बता रहा है। तो ऐसा आप कर सकते हो। गाइस, सो फार सो गुड। ग्लेशियर एक्सप्रेस बहुत ही अच्छा रहा, खूबसूरत व्यू। आई थिंक अभी द बेस्ट पार्ट आया नहीं है। अभी हम एंडरमैट की तरफ पहुंच गए, ऑलमोस्ट एंडरमैट आ गए। तो मेरे ख्याल से जितना मैं सुना है, एंडरमैट के बाद जो व्यूज़ आएगा, स्पेक्टेकुलर व्यूज़ जो आएगा, उसके बाद अभी मेरे ख्याल से आना चालू हो गया। आप देख सकते हो कितना खूबसूरत है। आगे आई होप कि और भी ज़्यादा खूबसूरत आएगा। एंड आई एम ऑल्सो प्लानिंग कि मैं इधर ही खाऊं, देखता हूँ इधर इंडियन कुजीन भी है। सो लेट्स ट्राई लाइक टिक्का मसाला समथिंग लाइक दैट। तो वो खाएंगे और आपको दिखाता हूँ। तो उस सीट में 4 लोग बैठे थे क्योंकि इधर सीट रिजर्वेशन करना है। तो ज़्यादातर सीट्स तो खाली हैं क्योंकि ये ट्रेन बहुत महंगा है। तो ज़्यादातर सीट्स खाली है, 2-3 सीट्स है, लेकिन उन सब ने सर्विस की वजह से सबको एक साथ डाला। तो दैट्स अ बिट इतना अच्छा नहीं है, फिर भी सो गुड। आप देख सकते हो एंडरमैट में जब रुक गया तो बहुत सारे लोग ट्रेन में चढ़ गए। तो ट्रेन जो खाली था अभी फुल लग रहा है। तो मैं आपको दिखाता हूँ, पूरा ट्रेन फुल हो गया ऑलमोस्ट। लेकिन यार एक चीज़ मैंने देखा कि ये ट्रेन में ज़्यादातर लोग बुज़ुर्ग हैं। पूरा ट्रेन ही बुज़ुर्ग लोग से, बड़ा अच्छी बात है मेरे ख्याल से। इट्स बिकॉज ये ट्रेन बहुत महंगा है तो जवान लोग नहीं है। ऐसे मत समझना दोस्तों कि मैं कुछ शो ऑफ कर रहा हूँ, बस हमें खुदा ने अपॉर्चुनिटी दिया तो हम कर रहे हैं, ये बात है। तो ऑल द यंग गाइस को वर्क हार्ड, ज़रूर आप भी एक दिन करोगे इंशाअल्लाह। दोस्तों, जो आप देख रहे हो ये ओबराल पास है और ये स्विट्ज़रलैंड का हाईएस्ट माउंटेन पास है जो 2444 मीटर्स अबव सी लेवल है। और ये एंडरमैट के बाद आता है जो ग्लेशियर एक्सप्रेस का हाईलाइट है। दोस्तों, इस ट्रेन में तो वैसे एक ओपन विंडो है जिसमें आप बिल्कुल ऐसे वो शाहरुख खान की तरह अपना सर बाहर कर सकते हो और एंजॉय कर सकते हो। दोस्तों, आप देख सकते हो कि जैसे जैसे ये ट्रेन टर्न ले रहा है तो मुझे ऐसा फीलिंग आ रहा है कि यार मैं हॉलीवुड मूवी में हूँ। इतना खूबसूरत नज़ारे हैं, वाह। उन लोगों ने बहुत सोच के बनाया यार। इधर देखो, इतना बड़ा विंडो है तो जिससे आप खड़ा होकर बिल्कुल व्यू को देख सकते हो और ट्रेन आगे आगे जाएगा। तो बहुत ही सोच समझ के इसको बनाया इन लोगों ने। दोस्तों, अभी हम टनल के अंदर से गुजर रहे हैं और अभी सबसे आइकॉनिक स्पॉट में आ गए जो है लैंड वेसर वायडक्ट। ये जो बड़ा सा ब्रिज है जो आर्चेस की तरह बना हुआ है, बहुत ही खूबसूरत नज़ारे हैं। Tell me and be honest. Tell me, did you know that you would be leaving me just like the winter snow? Tell me and be honest. Tell me, should I've known that you'd
move on to let go. दोस्तों मेरे ज़िंदगी का सबसे हसीन 8 घंटे वाला ट्रेन जर्नी ख़त्म हुआ और मैं अभी पहुंच गया सेंट मोरिट्स। इतना अच्छा एक्सपीरियंस था कि एज ऑलवेज स्विट्ज़रलैंड अमेजेस यू यू नो। तो बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस रहा, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा। तो आगे अभी सेंट मोरिट्स में आ गया। सेंट मोरिट्स भी बहुत एक प्यारा सा रिजॉर्ट है और दुनिया का वन ऑफ द ओल्डेस्ट है, तो उसको एक्सप्लोर करेंगे। तो अभी मैं अपना हॉस्टल जाता हूँ और आगे आपको दिखाऊंगा।